मैं आपको किसी से मिलवाना चाहती हूँ। लुक एट माई बडी ट्री। मैं इसको बडी इसलिए कहती हूँ कि सुख दुख का साथी है ये मेरे। बहुत सालों से ये मेरे साथ ग्रो कर रहा है। एंड दिस इज़ माई टेरेस गार्डन। ओके, सो मैं यहाँ पे रोज़ सुबह शाम आती हूँ वॉक करने के लिए। और अबंडेंस को मैंने इसके साथ कैसे कनेक्ट किया, बिकॉज वी ऑल नो नेचर इज़ अबंडेंट। सो मैं जब यहाँ वॉक करती हूँ ना, मैं इस ट्री को, इसकी ग्रोथ को देखती हूँ, कितने सारे फ्लावर्स इसमें आए हैं, अबंडेंट फ्लावर्स। उनको सबको देख के मैं ये अफर्म करती हूँ कि जैसे जैसे इस ट्री की ग्रोथ हो रही है ना अबंडेंस में, उसी तरह मेरी भी ग्रोथ हो रही है इन एवरी एरिया ऑफ माई लाइफ, माई हेल्थ, माई रिलेशनशिप्स, माई करियर, माई मनी. Okay, and this keeps me in highest of the high vibrations and I can manifest easily. If you want to learn how does manifestation connect with abundance that we can observe around us, then type clarity below or click on the link around this video and connect with us. Let's sit for your clarity call and understand how manifestation works. Love yourself. Your world begins with you.